مشهور اسمي وجهي صاحب العين الكبا ليت قابلني ولا تردد سؤالي اغثني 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 سيدي انظر بحالي شيئا للرعاة يا عبد القادر ساقي البغداد يا شيخ الجيلاني جيلاني تیرے قربان جاؤں میرے آقا نام
जान जाओ, हम गरीबों का तो आसरा है। अल्लाह अल्लाह नबी का घराना है, घराना वरा उल वरा लब पे है जिक्र परज तक के चमन के फूल बहते हैं मेरे चमन के ऐसा उनके करम ने नवाजा नवाजा ऐसा उनके करम ने नवाजा अपनी किस्मत पे दिल झूमता ختم قادریہ کا وقت بارگاہ رسالت باب الرسالت والسلام اہل بیت پاک میں پڑھنے کا جو موقع اور سعادت حاصل ہوئی اور آپ حضرات کو سننے کی سعادت حاصل ہوئی اللہ کرے قبول فرمائے اور دوران لاس الحمدللہ ہمارے عالم اسلام کے مشہور سناخا محترم و مکرم الحاج غلام مصطفیٰ قادری صاحب ایک بار پھر تشریف لائے، ہم انہیں دوبارہ خوش آمدید کہتے ہیں اور ہمیشہ کہتے رہیں گے. محبت سے کہیے سبحان اللہ. آج آپ کو معلوم ہے 2016 کی پہلی تاریخ ہے اور اس کا آغاز ہی اپنے ختم قادریہ سے کیا. سبحان اللہ. اور کل کی رات جو گزری ہے وہ 2015 کی آخری رات تھی جس کا ہم نے اختتام بھی ختم قادریہ سے. الحمدللہ ہم تو قادری ایسے ہیں کہ سال کا آغاز بھی ختم قادریہ سے کرتے ہیں اور سال کی ابتدا بھی ختم قادریہ سے. تو بڑے خوش نصیب ہیں ہمارے حافظ حسین طلعتی صاحب کہ جنہوں نے آج اپنے اس گھر میں محفل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اہتمام کیا گیا ہے. کیا ہوا انہوں نے اور ہماری اس بزم میں ہمارے مفتی اشفاق صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے صاحبزادے بھی حضرت حافظ علی رضا صاحب بھی یہاں تشریف فرما ہے، ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. اور ابھی حافظ حسین صاحب سے ایک نعت پاک سنیں گے، پھر انشاءاللہ ہم غلام مصطفیٰ صاحب کی بارگاہ میں انشاءاللہ پہنچیں. سبحان اللہ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول سلام عليك يا حبيب اللہ. میری جوڑی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے، میری جوڑی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے
محمد کے عزل سے کھا رہا ہے یہ کتا ٹکرے محمد کے ٹکرے محمد کے پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سیدی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ بری ہے کیا مجھے شاہوں کی در سے جا کے باغوں میں بری ہے کیا مجھے شاہوں کی در سے جا کے باغوں میں کھلاتا ہے محمد کے ٹکرے محمد کے پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میرا رستہ کہ ہر مشکل گزر جاتی ہے گھبرا کر میرا رستہ کہ ہر مشکل گزر جاتی ہے گھبرا کر کہ دیتے ہیں مجھے مشکل کشا ٹکرے محمد کے ٹکرے محمد کے پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سیدی یا رسول اللہ یا بات ان پہ جو چھوڑ دیتے ہیں دل شکستہ وہ جھوڑ دیتے ہیں ان کے جودوں پر کا کیا کہنا ارے لاکھ مانگو کروڑ دیتے ہیں میری جھولی میں رہتے ہیں انہیں کھا کر ابو بکر عثمان بنتے ہیں انہیں کھا کر ابو بکر عثمان بنتے ہیں یہ رتبے میں کچھ ایسا جدا ٹکرے محمد کے محمد کے پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سیدی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تیرے ٹکڑوں میں بنے یا رسول اللہ تیرے ٹکڑوں میں بنے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال کھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکرے میرے مولا میرے مولا میرے مولا علی اور فاطمہ حسنین کے صدقے میرے مولا علی اور فاطمہ حسنین کے صدقے تیری نسلوں کو بھی کرنا عطا ٹکرے محمد کے ٹکرے محمد کے پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سیدی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سبحان اللہ یہ شعر حافظ محمد حسین طلعتی صاحب جو نعت پاک ہمیں سنا رہے تھے مدرسہ غریب نواز میں جو لاسٹ محفل ہوئی تھی
हमारे तबला सैयद शाफिन बापू और हमारे दानिश वितरण साहब की जानिब से जो सजाएगी, जो उसमें सैयद अब्दुल रहीम बाबा ने जो अशआर सुभान अल्लाह पढ़े थे, मैं उनकी खिदमत में दोबारा अर्ज करूंगा कि वो दोबारा आज अगर वही अशआर हमें सुना दें। सैयद अब्दुल रहीम बुखारी साहब, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे बौसिया। पहले कुछ नए दो अशआर करा, सुभान अल्लाह, तवज्जो कितना मुफ्ती साहब। मौत ही न आ जाए काश, मौत ही न आ जाए काश ऐसे जीने से, मौत ही न आ जाए काश ऐसे जीने से, आशिके नबी होकर दूर हूँ मदीने से, आशिके नबी होकर दूर हूँ मदीने से, फुरकते मोहम्मद में, फुरकते मोहम्मद में खून फंसा है ये आंखें, जैसे मैं छलकती हो सुर्ख आबगीनी से, जैसे मैं छलकती हो सुर्ख आबगीने से, जिंदगी के तूफान में जबके ना खुदा तुम हो, जिंदगी के तूफान में जबके ना खुदा तुम हो, क्यों न हो खुदा वाले मुतमाइन सफीने से, क्यों न हो खुदा वाले मुतमाइन सफीने से, कौन सी दुआ है वो, कौन सी दुआ है वो जो असर नहीं रखती, कौन सी दुआ है वो जो असर नहीं रखती, हाँ मगर ये लाजिम है मांगिए करीने से, हाँ मगर ये लाजिम है मांगिए करीने से। और आखिरी असर किबला, आंख बंद करते ही हम तो है शकील, आंख बंद करते ही हम तो है शकील अक्सर, आंख बंद करते ही हम तो है शकील अक्सर, चल दिए मदीने को आ गए मदीने से, चल दिए मदीने को आ गए मदीने से। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है, वही कुरान है सर, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, फिराके यार का मजा, फिराके यार का मजा उवैशियों से पूछ ले, फिरा के यार का मजा उवैशियों से पूछ ले, ये क्या है इसके मुस्तफा, ये क्या है इसके मुस्तफा, बिलालियों से पूछ ले, ये क्या है इसके मुस्तफा, बिलालियों से पूछ ले, कटी हुई है गर्दने, कटी हुई है गर्दने मगर है रूह अर्श पर, सुभान अल्लाह, कटी हुई है गर्दने मगर है रूह अर्श पर, शहादतों की लज्जतें हुसैनियों से पूछ ले, शहादतों की लज्जतें हुसैनियों से पूछ ले, कटी हुई है गर्दने, अल्लाह अकबर, कटी हुई है गर्दने मगर है रूह अर्श पर, सुभान अल्लाह, मगर है रूह अर्श पर, शहादतों की लज्जतें हुसैनियों से पूछ ले, शहादतों की लज्जतें हुसैनियों से पूछ ले, तू रूहे बायजीद से, तू रूहे बायजीद से नबी का एहतराम सिख, तू रूहे बायजीद से नबी का एहतराम सीख, अदब क्या है, अदब क्या है फलसफा जुनैदियों से पूछ ले, अदब क्या है फलसफा जुनैदियों से पूछ ले। और हजरत तवज्जो चाहूंगा,
वहाबियत की हर डगर, वहाबियों की हर डगर निफाक से है पुर खतर। वहाबियों की हर डगर निफाक से है पुर खतर, कहाँ है सीधा रास्ता सहाबियों से पूछ। कहाँ है सीधा रास्ता सहाबियों से पूछने। खुदा की जात और सिफात, खुदा की जात और सिफात नबी का मसगले हयात, खुदा की जात और सिफात नबी का मसगले हयात, ये मारफत की गुत्तियां, ये मारफत की गुत्तियां गिजालियों से पूछ ले। ये हमारे मारफत की गुत्तियां गिजालियों से पूछ ले। तजल्लियाते अर्शियां, तजल्लियाते अर्शियां सुआए शम नाम का, मदीने जा, मदीने जा चमक दमकती जालियों से पूछ ले। मदीने जा चमक दमकती जालियों से पूछ ले, वहां पे जो भी मांगिए, ये तो हमारा ईमान है, वहां पे जो भी मांगिए मिलेगा और भी सिवा, वहां पे जो भी मांगिए मिलेगा और भी सिवा, वो एक दर है कौन सा सवालियों से पूछ ले। वो एक दर है कौन सा सवालियों से पूछ ले। निजामियों से पूछ ले, नसीरियों से पूछ ले। और आखिर में हमारे किबला चिश्ती साहब की नजर करता हूँ। रमोज ख्वाजगी क्या है, रमोजी ख्वाजगी क्या है तो चिश्तियों से पूछ ले। रमोज ख्वाजगी क्या है तो चिश्तियों से पूछ ले। खुदा से ला मकान में मिले हैं सैयदा मुस्तफा से पूछ ले। खुदा से ला मकान में मिले हैं सैयदा मुस्तफा से पूछ ले। फिर उसके बाद क्या हुआ, फिर उसके बाद क्या हुआ तजल्लियों से पूछ ले। फिर उसके बाद क्या हुआ तजल्लियों से पूछ ले। ये थे हमारे सैयद अब्दुल रहीम बुखारी साहब, जो कुछ देर के लिए हम सब की तवज्जो के मरकज बने हुए थे। और मैं कुछ अशार कहकर दावत नात पेश करूंगा। और ये वो अशार है जो आला हजरत इमाम अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह के लिखे हुए हैं। और उन्होंने इन अशार में हमारा पूरा अकीदा बयान कर दिया है। सुभान अल्लाह कहिए, सुभान अल्लाह। कि अर्श हक है मसनद रिफात रसूलुल्लाह की, अर्श हक है मसनद रिफात रसूलुल्लाह की, देखनी है हशर में इज्जत रसूल। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कब्र में लहराएंगे, कब्र में लहराएंगे ता हश्र चश्मे नूर के, कब्र में लहराएंगे ता हश्र चश्मे नूर के, जलवे फरमा होगी जब तलअत रसूलुल्लाह की। लावा रब्बिल अर्श से, लावा रब्बिल अर्श जिसको जो मिला उनसे मिला, लावा रब्बिल अर्श जिसको जो मिला उनसे मिला, अरे बटती है कोनेन में नेमत रसूलुल्लाह की, बटती है कोनेन में नेमत रसूलुल्लाह की। सूरज उल्टे पांव पलटे चांद इशारे से हो चांद, सूरज उल्टे पांव पलटे चांद इशारे से हो चाक, अंधे नजदी देख ले कुदरत रसूलुल्लाह की, अंधे नजदी देख ले कुदरत रसूलुल्लाह की। ए रजा खुद साहिब कुरआन है मद्दा है हुजूर, तुझसे कब मुमकिन है फिर मिदहत रसूलुल्लाह की, तुझसे कब मुमकिन है फिर मिदहत रसूलुल्लाह की, देखनी है हशर में इज्जत रसूलुल्लाह की। अल्लाह करीम हम सबको सलामत रखे। मैं बगैर किसी ताखीर के
हमारे मेहमान हमारे भाई मोहतरम अलहाज गुलाम मुस्तफा कादिर साहब को दावत नाज पेश करूंगा। नारों की गूंज में आप नारों का जवाब दीजिएगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसिया। जो हजरात पीछे बैठे हुए हैं उनसे मेरी मुअद्दबाना गुजारिश है कि अगर वो आगे आगे आ जाए, वो अगर आगे जो जगह उनको नजर आ रही है उस जगह को पहले बढ़ के आगे आ जाएंगे। हमारे मोहम्मद शेख तलबी साहब गुलाम मुस्तफा कादिर साहब औज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिन शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम। सादात की बारगाह में और उसके बाद आप तमाम ही की बारगाह में, अहले खाना की बारगाह में और साहिब महफिल हमारे हाफिज मोहम्मद हुसैन भाई वाले गिरामी आप सब की बारगाह में अस्सलाम वालेकुम। मुबारकबाद पेश करता हूँ दिल की अता गहराइयों से कि आज जिक्र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे इस घर में सजा है। उजाले क्यों ना हो दीवार उधर में, उजाले क्यों ना हो दीवार उधर में, मैं जिक्र मुस्तफ़ा करता हूँ घर में। जब जिक्र मुस्तफ़ा होता है तो ये दीवारें भी नूर नूर वाली हो जाती है। यकीनन आप ने खत्मे कादरिया शरीफ भी अपना सुना भी और आप उसमें शामिल भी हुए और उसके बाद हमारे सुल्तान शाह बाबा हमें अपनी खूबसूरत और प्यारी प्यारी आवाज़ में नाज शरीफ का गुलदस्ता भी पेश किया और अभी हमारे बाबा ने जो शेर सुना है वाकई में उसे सुन के अपना उच्चस आ गया। अल्लाह ताला इन सादात के सदक़े हम सब के हाजिर कबूल मंजूर फरमाए। मोहब्बत के साथ मिलकर दुरूद पाक का गुलदस्ता पेश कीजिए। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وعلى اله وسلم صلى الله عليه وسلم عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله بلا غيولا بكمال सही सही